हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे साउंड ऑफ आई। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं साउंड ऑफ आई। ये हमारा साउंड ऑफ आई। डी आई डी डिड, एच आई डी हिड, के आई डी किड, एल आई डी लिड, आर आई डी रिड, बी आई जी बिग, डी आई जी डिग, एफ आई जी फिग, आर आई एम रिम, बी आई एन बिन, डी आई एन डिन, एफ आई एन फिन, पी आई एन पिन, एस आई एन सिन, टी आई एन टिन, डब्ल्यू आई एन विन, एस आई पी शिप, टी आई पी टिप, एच आई एस हिज, बी आई टी बिट, एफ आई टी फिट, एच आई टी हिट, एल आई टी लिट, पी आई टी पिट। हाँ बच्चों, मैं एक बार टेस्ट ले लेता हूँ आप लोगों को कि आप लोगों ने कितना पढ़ा है। डी यहाँ क्या आएगा बच्चों, आई डी डिड, एच यहाँ क्या आएगा, आई डी हिड, के आई डी किड, एल यहाँ क्या आएगा जल्दी बताओ, आई डी लिड, आर आई डी रिड, जल्दी बताओ यहाँ क्या आएगा, बी आई जी बिग, डी यहाँ क्या आएगा, आई जी डिग, यहाँ क्या आएगा, एफ आई जी फिग, आर क्या आएगा यहाँ जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, आई एम रिम, बी आई एन बिन, डी आई एन डिन, एफ आई एन फिन, पी यहाँ क्या आएगा बच्चों जल्दी बताओ, आई एन पिन, एस यहाँ क्या आएगा बच्चों, आई एन सिन, टी यहाँ क्या आएगा, आई एन टिन, डब्ल्यू आई एन विन, एस आई पी सिप, टी आई पी टिप, एच यहाँ क्या आएगा, आई एस हिज, बी आई टी बिट, एफ आई टी फिट, एच आई टी हिट, एल यहाँ क्या आएगा बच्चों, आई टी लिट, पी आई टी पिट। मैं उम्मीद करता हूँ बच्चों आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।